दोस्तों, अगर आपके फ़ोन के स्पीकर से भी आवाज़ नहीं आ रहा है, जब आपने नया फ़ोन लिया था तब आपके फ़ोन का स्पीकर से आवाज़ आ रहा था, लेकिन जैसे जैसे आपका फ़ोन पुराना हो गया वैसे आपके फ़ोन के स्पीकर से भी आवाज़ कम हो गया। तो कैसे आप इस प्रॉब्लम को ठीक करोगे, इस वीडियो में आज मैं आपको बताऊंगा। और जो मैं आपको सेटिंग बताऊंगा ना, उस सेटिंग्स को करने के बाद जो आपकी फ़ोन का स्पीकर है वो 500 गुना तक बूस्ट हो जाएगा। और जैसे आपकी फ़ोन का स्पीकर नया में बज रहा था उससे भी तेज आपकी फ़ोन का स्पीकर आवाज़ करेगा, बिल्कुल डीजे के जैसा। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, सिर्फ आपको अपने फ़ोन के अंदर खुद से कुछ नया सेटिंग्स करना होगा। तो चलिए उस सेटिंग्स के बारे में जानते हैं। उससे पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को एक लाइक कर दें। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हैं वीडियो को स्टार्ट। मेरा नाम है शिवम और आप देख रहे हैं टेक स्पाई बॉस यूट्यूब चैनल। तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि आप किस तरीके से अपने किसी भी फोन के स्पीकर को बूस्ट कैसे कर सकते हो, ताकि जो आपके फोन का स्पीकर है वो बिल्कुल तेज आवाज करे। जैसे नया में आपके फोन का स्पीकर बज रहा था उससे भी ज्यादा आपके फोन का स्पीकर आवाज करे। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको अपने फोन के अंदर सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। ठीक है, ओपन करने के बाद यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम है एडिशनल सेटिंग्स। यहाँ पर आप देख सकते हो, डायरेक्टली आपको इसके अंदर आ जाना है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम है एक्सेसिबिलिटी। यहाँ पर आप देख सकते हो, डायरेक्टली आपको एक्सेसिबिलिटी के अंदर आ जाना है। ठीक है, और यहाँ पर आपको चार ऑप्शन मिलेंगे, जनरल, विजन, हियरिंग और फिजिकल का। तो जो थर्ड वाला ऑप्शन है ना हियरिंग का, डायरेक्टली आपको इस पर टैप करना है। ठीक है, टैप करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम है मोनो ऑडियो। यहाँ पर आप देख सकते हो, और ये क्या होता है ना कि हम सभी के फोन में बंद होता है। और इस वजह से क्या होता है ना कि जब आप नया फोन लेते हो तब आपके फोन का स्पीकर आवाज सही करता है, लेकिन जैसे जैसे आपका फोन पुराना होते जाता है वैसे ऐसे आपके फोन के स्पीकर से आवाज भी कम हो जाता है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको इस सेटिंग्स को यहाँ से ऑन कर देना है। ठीक है, ऑन करने के बाद नीचे में आपको ऑडियो बैलेंस का भी ऑप्शन मिलता है, जिससे कि इसका आपका ऑडियो बैलेंस अगर करना है ज़्यादा कम तो यहाँ से आप कर सकते हो, लेफ्ट और राइट। ठीक है, यहाँ पर आप सिर्फ यहाँ पर कर देना, यहाँ तक बीच में कर देना। इससे क्या होगा कि जो आपके फ़ोन का स्पीकर है वो बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगा। जैसे आपके फ़ोन का स्पीकर नया में आवाज़ कर रहा था वैसे ही आपके फ़ोन का स्पीकर आवाज़ करेगा। ठीक है, अब यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपने फ़ोन के स्पीकर को 500 गुना तक बूस्ट कर सकते हो, ताकि जो आपकी फ़ोन का स्पीकर है वो बिल्कुल तेज आवाज़ करे, बिल्कुल डीजे के जैसा। तो कैसे उस सेटिंग्स को आप अपने फ़ोन में ऑन करोगे, थोड़ा ध्यान से देखना। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के होम स्क्रीन पर चले आना है और आपको अपने फ़ोन के अंदर एक छोटा सा एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है। ज़्यादा बड़ा एप्लीकेशन नहीं है, सिर्फ 4 या 5 MB का है। ठीक है, डायरेक्टली उस एप्लीकेशन को हम यहाँ से ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद ये कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। जितना मेरे फ़ोन में ओपन हुआ है ना हाफ, उतना आपके फ़ोन में भी ओपन होगा। ठीक है, तो यहाँ पर आप देखते हो वॉल्यूम और बूस्ट का ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पर, और ऊपर में आपको सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले आपको सेटिंग्स पे प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाएगा सेकेंड नंबर पर, डायरेक्टली आपको इस पर प्रेस करना है। ठीक है, प्रेस करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको मैक्सिमम अलाउ बूस्ट के नाम से। यहाँ पर आप देख सकते हो, डायरेक्टली आपको इस पर टैप करना है। ठीक है, और ये क्या होगा कि आपके फ़ोन में 60% पे सेट होगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपको 80% कर देना है। ठीक है, यहाँ पर आपको 100% नहीं करना है, क्योंकि अगर आप यहाँ पर 100% करोगे तो जो आपकी फ़ोन का स्पीकर है वो डैमेज भी हो सकता है। तो ये ध्यान देना कि जब भी आप यहाँ पर परसेंट बढ़ाओ तो कम से कम यहाँ पर आपको 80% ही करना है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर आप कैंसिल कर देना, उसके बाद डायरेक्टली आपको बैक चले आना है। ठीक है, बैक आने के बाद सबसे पहले आपको वॉल्यूम को यहाँ पर 100% कर लेना है। अब यहाँ पर आप कैसे बूस्ट करोगे अपने फ़ोन के स्पीकर को, थोड़ा ध्यान से देखना, क्योंकि अगर आप एक भी मिस्टेक यहाँ पर आप करोगे तो आपके फ़ोन का स्पीकर डैमेज भी हो सकता है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको 20% करना है। ठीक है, 20% करने के बाद आपको अपने फ़ोन के अंदर एक गाना बजाना है और तब आपके फ़ोन का जो स्पीकर है वो बूस्ट हो जाएगा। अगर फिर भी आपके फ़ोन का स्पीकर बूस्ट नहीं होता है तो यहाँ पर आप 40% करना, उसके बाद फिर से आप अपने फ़ोन में एक गाना बजाना, उसके बाद जो आपके फ़ोन का स्पीकर है वो बूस्ट हो जाएगा। अगर फिर भी नहीं होता है तो यहाँ पर आप 80% करना। ठीक है,
डायरेक्टली यहाँ पर आप 80% मत करना, नहीं तो आपके फ़ोन का स्पीकर डैमेज हो जाएगा। यहाँ पर 20%, 40%, उसके बाद यहाँ पर 80% करना, ठीक है। उसके बाद जो आपके फ़ोन का स्पीकर है वो बिल्कुल 500 गुना तक बूस्ट हो जाएगा और बिल्कुल तेज आपके फ़ोन में आवाज़ करेगा। यहाँ पर मैं आपको बजा कर सुना देता, लेकिन यूट्यूब तरफ से कुछ कॉपीराइट क्लेम आते हैं तो यहाँ पर मैं बजा नहीं सकता हूँ कोई भी गाना। तो आप अपने फ़ोन में इसी सेटिंग्स को करना, ठीक है। जैसे मैंने आपको बता रहा हूँ वैसे आप अपने फ़ोन में करना, ठीक है। और उसके बाद जो आपके फ़ोन का स्पीकर है वो बिल्कुल तेज आवाज़ करेगा। तो ये एप्लीकेशन आपको देखने को मिलेगा कहाँ, तो आपको अपने फ़ोन के प्ले स्टोर के अंदर चले आना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है गोडेव, ठीक है। और आपको इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल करना है और जैसे मैंने आपको सेटिंग बताया है वैसे आप अपने फ़ोन में करना। उसके बाद आपका कोई भी फ़ोन हो, कितना भी पुराना क्यों ना फ़ोन हो, आपके फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल तेज आवाज़ करेगा और 500 गुना तक आपके फ़ोन का स्पीकर बूस्ट हो जाएगा। तो यही सेटिंग्स आपको अपने फ़ोन के अंदर करना है। तो ये सेटिंग्स आपको कैसा लगा हमें कमेंट जरूर बताना। आई होप कि आपके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा यूजफुल था। तो वीडियो को लाइक कर दें, सभी दोस्तों के पास शेयर कर दें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक जय हिंद, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।